गाइस फाइनली कुनाली अच्छे से गाड़ी चलाना सीख गया। स्टार्टिंग में बहुत ठोक रहा था, इससे बैक ही नहीं हो रही थी। अभी तो चल गया। मतलब ऐसे घुमाएंगे तो पीछे जाएगी, ऐसे घुमाएंगे तो ऐसे जाएगी। एक मिनट, कैसे कैसे? ऐसे घुमाएंगे तो पीछे जाएगी, ऐसे घुमाएंगे तो ऐसे जाएगी। जैसे रियल गाड़ी में होता है ना, वैसे ही चला रहा है। भाई गाड़ी तो चल ही नहीं रही है आगे, और ऐसे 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 किसका गाड़ी चलता है? सौरभ भाई आपका गाड़ी चलता होगा तो आपका गाड़ी चूतिया होगा, और चूतिया गाड़ी मैं नहीं चलाता। चल झूठा। तो चल गया। मतलब ऐसे घुमाएंगे तो पीछे जाएगी, ऐसे घुमाएंगे तो ऐसे जाएगी। चूतिया साला कुछ भी बोलता है, मादरचोद। अक्कल नाम की चीज नहीं।